तो वहीं नीमच में तेज हवाओं के साथ जमकर बारिश हुई। बारिश के चलते लोगों को गर्मी से राहत तो मिली, लेकिन कृषि उपज मंडी में किसानों का बड़ा नुकसान हो गया। बारिश के चलते किसानों का अनाज भीग गया, जिसे व्यापारियों ने खरीदने से इनकार कर दिया है। किसान अपनी उपज वापस अपने घर ले जाने के लिए मजबूर हो गए हैं। कुल मिलाकर एक बार फिर से मंडी प्रबंधन की बड़ी लापरवाही उजागर हुई, क्योंकि शेड खाली थे, लेकिन उपज की नीलामी बाहर खुले में ही करवाई जा रही थी। और इस मामले पर जब मंडी निरीक्षक से बात की गई तो वो अचानक बारिश आने की बात कहकर मामले से पल्ला झाड़ते नजर आए। हवा पानी सब साथ में आया, बारिश की मालूम भी नहीं पड़ा, एकदम आवेगी नहीं। एक बार तो यूं हुआ तो नहीं आगान हुआ, एकदम आएगी। सर माल तो बिक गया था, लेकिन तुलाई में टाइम लग गया, उससे पहले बारिश आ गई तो माल गीला हो गया, वापस नहीं तोल रहा है, फिर घर ले जाना पड़ा। आज देखो लगभग 8 से 10 हजार बोरी लहसुन आया। वो बिकते बिकते बिक ही रहा था और ऐसा लग नहीं रहा था कि अचानक मौसम खराब हो जाएगा, बारिश आ जाएगा। फिर भी इससे पहले हमने अनाउंसमेंट किया, किसान बंधु अपना माल ढक ले, पाल की व्यवस्था कर ले, बारिश होने की संभावना है। तो उसके उपरांत भी जो किसान पाल लाए वो तो जिनने बचाना चाहा उनका बच गया, बाकी गीला हो गया अधिकांश माल। तो देखा आपने किस तरीके के हालात बने हुए हैं कृषि उपज मंडियों का। आपको ये नजारा दिखा रहे हैं जहां पर लोग काफी परेशान हैं। अपनी उपज लेकर किसान जब मंडी पहुंचता है तो उसको उम्मीद होती है कि अच्छे रेट में वो जल्दी से जल्द बिक जाए, लेकिन बड़ी तादाद में चूंकि अनाज होता है तो थोड़ा वक्त तो लगता है खरीदारी में। और मंडी की तरफ से व्यवस्थाएं यदि सुदृढ़ नहीं होती हैं, सुनिश्चित नहीं होती हैं, तो हर बार ये तस्वीरें हम आपको दिखाते हैं, हर साल ये तस्वीरें हम आपको दिखाते हैं जब किसानों का अनाज फिक जाता है, खराब हो जाता है, पानी की वजह से सड़ जाता है। और जो आवारा पशु मंडी प्रबंधन के आसपास घूमते हैं वो भी उस अनाज को नहीं खाते। और ऐसे ही कुछ तस्वीरें इस वक्त सामने आ रही हैं। इंदौर से संवाददाता अरुण त्रिवेदी जुड़ गए हैं और साथ ही हरदा से प्रवीण तंवर जुड़ गए हैं। सबसे पहले प्रवीण, आप